किसानों ध्यान दें, यह एक छिपा हुआ बैक्टीरियल गेम चेंजर है। क्लोरटेट्रासाइक्लिन पशुधन में व्यापक बैक्टीरियल नियंत्रण के लिए व्यापक रूप से उपयोग किया जाता है। सभी सीटीसी उत्पाद समान नहीं होते। नकली उत्पाद कम सामग्री, अस्थिर प्रभाव, उच्च जोखिम, आम श्वसन और पाचन संबंधी समस्याओं के प्रबंधन में प्रभावी। वास्तविक खेतों में स्थिरता उसी जगह से शुरू होती है जहां इसे बनाया जाता है। कड़े गुणवत्ता नियंत्रण के साथ प्रमाणित सुविधाओं में उत्पादित, जिन्हें सीटीसी असली उत्पाद, असली फैक्ट्री, असली परिणाम